गांव के खेत में एक चिड़िया अपने दो बच्चों के साथ रहा करती थी। उसके पास अपना कोई खेत नहीं था। वह लोगों के खेतों में काम करती और अन्न जुटाती और अपने बच्चों को खिलाती थी। बहुत सी तकलीफों के बाद भी वह हमेशा खुश रहा करती थी और अपने बच्चों को भी यही शिक्षा दिया करती थी। बच्चों, परेशानी चाहे कितनी ही बड़ी क्यों ना हो, प्यार के सामने फीकी पड़ ही जाती है। तुम दोनों जब बड़े हो जाओगे तो तुम्हें भी इसका सामना करने को मिलेगा, लेकिन तुम दोनों कभी भी एक दूसरे का साथ मत छोड़ना। हमेशा दोनों प्यार से ही रहना, फिर देखना तुम दोनों को कोई भी नहीं हरा पाएगा। ठीक है माँ, हम आपसे वादा करते हैं कि हम मुसीबत के समय में एक दूसरे का साथ देंगे, हमेशा एक दूसरे से प्यार से रहेंगे। चिड़िया माँ ने अपने प्यारे नन्हे मुन्ने बच्चों को, जो ना समझ थे, उनको एक ऐसी अच्छी शिक्षा दी जिसे उन्होंने बहुत अच्छे से ग्रहण कर लिया और वह जब बड़े भी हो गए तब भी वह बहुत प्यार से रहते थे। चुन्नू बेटा, मैंने अक्सर यही देखा है कि तुम्हारी माँ तुम्हारे साथ बहुत फर्क करती है। हमेशा मुन्नू को ज्यादा खाना खिलाती है, हमेशा उसी की प्लेट में रोटियां भी ज्यादा होती हैं और उसकी सेवा भी ज्यादा करती है। इसलिए मुझे ऐसा हमेशा से फील होता है कि माँ तुम्हारे साथ फर्क करती है। नहीं कालू चाचा, ऐसी कोई बात नहीं है। अगर मेरी माँ अगर मुन्नू भैया को एक रोटी ज्यादा दे भी देती है तो कोई बात नहीं, उनकी सेहत ही बन जाएगी। यही तो मैं चाहता ही हूँ कि मेरे भाई की सेहत और अच्छी बनी रहे। तो इसलिए कालू चाचा, ऐसी बातों की हमारे घर में कोई जगह नहीं है। इसलिए कृपया करके आप हमारे घर से चले जाइए और दोबारा कभी ना आइएगा। क्या इस छोटे बच्चे की इतनी हिम्मत कि इसने मेरी बात को काट दिया? अब मुझे इनके घर में फूट पड़वानी ही पड़ेगी। मुझे मुन्नू से बात करनी पड़ेगी। एक दिन मुन्नू चिड़ा घर में अकेला था। कालू चाचा को इस बात का पता चला तो उसने इस बात का फायदा उठा लिया और मौके पर जाकर के मुन्नू को पटाना शुरू कर दिया। लेकिन मुन्नू चिड़े ने भी कालू चाचा को अच्छे से जवाब दे करके घर से भगा दिया, क्योंकि उन दोनों के बीच में प्यार इतना ज्यादा था कि उनकी कोई फूट पड़वा ही नहीं सकता था। इस चिड़िया ने अपने बच्चों को इतने अच्छे संस्कार दिए हैं कि इन दोनों के खिलाफ तो हम कोई बात ही नहीं कर सकते। इन दोनों के प्यार के आगे तो मैं हार गया। अगर मेरी गोरी ने भी मेरे बच्चों को इतनी अच्छी शिक्षा दी होती तो आज मेरे बच्चे भी प्यार से रह रहे होते, एक दूसरे के साथ लड़ झगड़ नहीं रहे होते।